हे दोस्तों, कैसे हो आप? चलिए मैं आपके लिए आया हूँ आज एक नया एक्सपेरिमेंट। आज हम देखेंगे कि जो हेडफोन ख़राब हो जाते हैं उसको कैसे ठीक किया जाए। इस वीडियो में मैं 2 हेडफोन ठीक करके दिखाऊंगा, तो आप भी देख के उसको सीख सकते हो। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा और शेयर भी कीजिएगा। तो थैंक यू।